दोस्तों, अगर आपके मोबाइल के स्पीकर में आवाज कम हो गया है और आप रिपेयरिंग का सोच रहे हो ना, तो ऐसा गलती बिल्कुल भी मत कीजिएगा, क्योंकि घर बैठे आप अपने मोबाइल के स्पीकर की आवाज को बढ़ा सकते हो। आपको 2-3 सेटिंग कर लेना है जो कंपनी वाला खुद देता है। उसके बाद आपका मोबाइल का साउंड इतना बढ़ जाएगा, आपको यकीन नहीं होगा। तो सेटिंग में जाइएगा, आपको दिखेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, उस पर क्लिक कीजिएगा ना, तो आपको ऊपर में वॉल्यूम दिखेगा। वॉल्यूम पे क्लिक करके 3 डॉट पे क्लिक करेंगे, वॉल्यूम लिमिट में जाएंगे, इस परमिशन को अलाउ कीजिएगा और वॉल्यूम लिमिट को पूरा बढ़ा दीजिएगा। ये पहला सेटिंग था। उसके बाद आपको बैक आना है, नीचे आपको साउंड क्वालिटी इफेक्ट में जाना है, ऊपर में आपको डॉल्बी दिखेगा, इसको आपको परमिशन दे देना है। उसके बाद नीचे एडप्ट साउंड में जाना है, यहां पे बूस्टर ऑफ होगा, इसको 60 ईयर ओल्ड पे करके बैक कर देना है। उसके बाद आप अपने मोबाइल के गाना सुनकर देखना, आपके कानों पे यकीन नहीं होगा, इतना आवाज बढ़ जाएगा। एक बार जरूर ट्राई करें और वीडियो को लाइक शेयर फॉलो करें। बाय।